ये कहानी है एक छोटे से गांव की, जहां रहता था एक साधारण किसान। उसके पास न बड़ी हवेली थी, न कोई दौलत, लेकिन उसके पास था एक वफादार साथी। एक रात भयंकर तूफान आया। कुत्ता किसान को जगाकर घर से बाहर ले जाता है। बाहर जाते ही घर ढह गया, लेकिन किसान की जान बच गई। वहीं पेड़ के नीचे एक व्यापारी बैठा था। वो कुत्ते की बहादुरी देखकर हैरान और दिल से प्रभावित था। जान बचने पर किसान ने कुत्ते को गले लगाकर धन्यवाद दिया। वही अगली सुबह व्यापारी आता है। कुत्ते को खरीदने के लिए हर तरह का लालच देता है, लेकिन किसान ने फटकार लगाकर उसे भगा दिया। किसान का प्यार पैसों से बड़ा था। दोस्तों, आगे की स्टोरी देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।